Hello and welcome back to our YouTube channel JK Exam Trip. My dear friends, JKSSB ने जूनियर असिस्टेंट टाइप टेस्ट जो सेकंड फेज में होगा उसके एडमिट कार्ड को लेके एक नोटिस निकाला है। तो इस वीडियो में हम इसी के रिलेटेड बात करेंगे। तो जो ये सेकंड फेज की टाइपिंग टेस्ट है ये हमारे पास 1 मई 2024 से स्टार्ट होने जा रहा है। तो जिन भी कैंडिडेट्स का फेज सेकंड के अंदर टाइप टेस्ट होगा वो कैंडिडेट्स अब अपने अपने एडमिट कार्ड्स जो है वो डाउनलोड कर सकेंगे। तो यहाँ पे हम स्क्रॉल करके नीचे चलते हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी गई है उसके बारे में हम जो है वो बात कर लें। यहाँ पे अगर हम बात करें जैसा कि पहले मैंने डिस्कस किया कि जो हमारा सेकंड फेज का टाइपिंग टेस्ट है JKSSB जूनियर असिस्टेंट पोस्ट का वो हमारे पास 1 मई 2024 से शुरू होने जा रहा है। जो हमारा फर्स्ट फेज का टेस्ट है वो ऑलरेडी चल रहा है जो 30 अप्रैल तक चलेगा और जो हमारा सेकंड फेज का टाइप टेस्ट है वो हमारे पास 1 मई 2024 से जो वो स्टार्ट होगा। और ये यहाँ पे अगर हम बात करें जो इनका एडमिट कार्ड है ये आप JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट से आप जो है डाउनलोड कर सकेंगे। देन उसके बाद जो हमारा सेकंड फेज का टाइपिंग टेस्ट है ये चलने वाला है हमारे पास 17 मई 2024 तक। तो जो भी कैंडिडेट्स जिनका टेस्ट सेकंड फेज में होने वाला है वो कैंडिडेट्स अब अपने अपने एडमिट कार्ड जो है वो JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ नीचे कुछ और इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं, कुछ और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। तो आप ये जो है JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करें और उसके बाद ये PDF डाउनलोड करके जो है इसको रीड कर लीजिए। तो डियर फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको बस यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। सो दैट्स द एंड ऑफ वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग एज ऑलवेज। गॉड ब्लेस यू ऑल।